भैया पंखे भी बेचोगे क्या? ओ भाई छोटा मोटा पंखा तोड़ना ले गए हैं, बहुत ही बढ़िया पंखा ले गए हैं जो किसी ने नहीं बनाया ना, बहुत ही बढ़िया पंखा ले आए। पहली बार इंडिया का पहला पंखा है जो सोलर से चार्ज होता है, डायरेक्ट भी चलता है और इसको डायरेक्ट चार्ज भी कर सकते हो, सोलर से भी चार्ज कर सकते हो, रोटेट भी होता है और 5.5 घंटे का बैकअप है और 2 बल्ब भी दिए हुए हैं, हैंगिंग वाले बल्ब दिए हुए हैं, कहीं पे भी हैंग कर लो। 10 फुट लंबी वायर मिलेगी साथ में और इसकी भी सोलर की भी 10 फुट लंबी वायर मिलेगी। मोबाइल भी चार्ज हो जाता है आपका। लो जी चेक करो, मोबाइल भी चार्ज करके दिखाते हैं आपको। लो जी, और 1 साल की वारंटी में रहने वाला पंखा है, आइटल का पंखा, कहीं नहीं मिलेगा। मिलेगा का अंकुर कम्युनिकेशन, मॉल टाउन पानीपत नियर शिवाजी स्टेडियम। तो जल्दी जल्दी से विजिट करें। हाँ, स्क्रीनशॉट भेजोगे, कोरियर भी कर देंगे। आ जाओ।